बम्पी रोड या खड्डे में लगने से गाड़ी के नीचे से कुछ खटकने का साउंड आता है। उसके 6 कारण हो सकते हैं। चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर गाड़ी का जो आउटर बॉल जॉइंट है उसमें बहुत ज़्यादा प्ले आ गई हो, या फिर जो लोअर बॉल जॉइंट है उसमें काफ़ी ज़्यादा प्ले आ गई हो, या फिर जो लोअर आर्म का जो बुश है वो कम्प्लीटली टर्न ऑफ हो गया हो, या फिर लिंक रोड के जो जॉइंट है उनमें प्ले आ गई हो, या फिर शॉकर या माउंटिंग का साउंड हो सकता है, या फिर जो स्टेबलाइजर रॉड का जो बुश है वो कम्प्लीटली टर्न ऑफ हो गया, उसकी वजह से साउंड हो सकता है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।